हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे दोस्तों। तो आज का टॉपिक है, आप लोग अपने जैसे आप कॉमेडी वीडियो बनाते होंगे या किसी तरह का आप वीडियो बनाते होंगे, तो ऐसा इफेक्ट लगाने की जरूरत पड़ती होगी। जैसे ये देखो, ये सारे जो इफेक्ट आप लोग देख रहे हैं, इसे कहाँ से डाउनलोड करते हैं, कहाँ से लाते हैं एंड कहाँ से यूज करते हैं, मतलब इस वीडियो में कहाँ से ही डालते हैं इफेक्ट को। तो यही मैं दिखलाऊंगा आपको। तो सबसे पहले इफेक्ट वाला कॉमेडी वीडियो को आप लोग एंजॉय कीजिए। देख लिया, तो ऐसा ही मैं बताऊंगा भाई लोग आपको। तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर को ओपन करना होगा और यहाँ पे लिखना होगा माइंड स्टैंड, ऐसा कुछ लिखना होगा। ये फर्स्ट वाला जो वेबसाइट है उसी पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे इफेक्ट। जैसे फा वाला है, और जो चौंकने वाला होता है वो मैंने जो शुरू में सुनाया था आपको वो हो गया। बहुत सारे यहाँ पे आपको हजारों लाखों करोड़ों इफेक्ट मिल जाएंगे। और यहाँ से देखिए, यहाँ से आप इसको सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ से जो आपको चाहिए इफेक्ट, यहाँ से। एंड यहाँ से इस ऐप को आप लोग इंस्टॉल करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, नहीं कीजिएगा तब भी ये वर्क करेगा। बस इसमें एक आईडी बना लीजिएगा अपना बस। फिर मैं इससे सुनाता हूँ एक इफेक्ट को। तो मैं फा वाले पे क्लिक करता हूँ और ये वाइन बूम है साउंड, उस पे मैं क्लिक करता हूँ। सुन लिया। फिर एक बार फार्ट वाला जो है उससे मैं सुनाता हूँ, देख लिया। और वाव वाला भी सुनाता हूँ, सुन लिया भाई लोग। तो इसे डाउनलोड करना भी मैं सिखलाऊंगा। और जो वीडियो में जो जैसे आपको डालना है ये इफेक्ट, वो आपको वीएन ऐप से डालना होगा। तो वीएन ऐप आपको इजीली मिल जाएगा प्ले स्टोर पे, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। और इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक भी मैं दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में। वहां से आप डायरेक्ट क्लिक कीजिएगा और आ जाइएगा यहाँ पे। तो मैं सबसे पहले इसको डाउनलोड करना सिखाता हूँ। इस पे फा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर से मैं दिखा देता हूँ। इस पे आपको क्लिक करना है, ये जो है इस पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाइएगा। फिर यहाँ पे दिख रहा है आपको डाउनलोड MP3 एंड एक शेयर का। तो ये डाउनलोड MP3 पे क्लिक कीजिएगा तो ये आपके जो म्यूजिक वाला होता है उसमें आपका सेव हो जाएगा। जो आपको वीएन में इसको डालना है इस वीडियो को, तो शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ये जो इफेक्ट है ये बूम वाला, उसको आप लोग यहाँ से देखिए, जो वीएन का एक ऑप्शन दिखता होगा उस पे क्लिक करना है। ये जो आपका इफेक्ट है फा या बूम वाला जो होगा उस पे आपको क्लिक करके लगाना होगा। फिर यहाँ देखिए इफेक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, इस पे क्लिक करना है। एंड न्यू वाला एक जो ऑप्शन है उस पे क्लिक करना है। आप एक एक मतलब एक इफेक्ट को दो में नहीं कन्वर्ट कर सकते हैं। तो न्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कौन था ये, फा वाला था, तो FAHH फा लिख दिया मैंने। फिर यहाँ से आप कुछ भी इमोजी इमोजी लगा सकते हैं। फिर यहाँ से क्रिएट एल्बम का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका साउंड में आ जाएगा ये। तो मैं सुना के दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने किया था, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ऐड हो चुका है। अब मैं एक वीडियो में आपको ये लगा कर दिखाऊंगा। तो इसके लिए आपको वीएन को डाउनलोड कर लेना है, फिर वीएन को ओपन करना है। यहाँ पे आपको एक आईडी बना लेनी होगी यहाँ पे भी। और ये देखिए प्लस का आइकन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। और ये जो न्यू प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन है, न्यू प्रोजेक्ट वाला, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे देखिए। इस पे जब क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पे गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ से एक वीडियो को आपको यहाँ से ले लेना है। यहाँ पे देखिए मैंने एक वीडियो को यहाँ पे ले लिया। और ये देखिए लास्ट में आपको यहाँ इसका इंट्रो देगा, तो इसको डिलीट कर देना है। यहाँ पे देखिए इंट्रो दिया है, यहाँ से आप डिलीट कर दीजिए इस पे क्लिक करके। तो यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। और ये जो है आपको इफेक्ट कहाँ लगाना है मैं बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ तक वीडियो है, मैं इसे को छोटा कर लेता हूँ यहाँ से कट करके। और यहाँ से डिलीट मैंने कर दिया। इसको आप बहुत भी छोटा भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे देख लिया। फिर यहाँ पे देखिए म्यूजिक का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पे टैप टू ऐड म्यूजिक, इस पे क्लिक करके इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, फिर जो आपने लगाया वहां पे मिलेगा आपको माई साउंड में, जो आपने अभी डाउनलोड किया था। और देखिए यहाँ से फिर यहाँ पे देखिए बूम वाला ऑप्शन है, वाव वाला है, फा वाला है, बोन क्रैक, जो लगाना है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा इजिली। तो मैं लगाता हूँ फा वाला, तो इस पे क्लिक करके यूज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे लग गया, दिखा देता हूँ मैं, इसका साउंड को बंद कर देता हूँ, यहाँ पे सुनिए। यहाँ पे देखे कैसे लग गया। और इसमें और लगाना है तो और लगा सकते हैं आप, ऐसे ही करके जो जैसे मैंने आपको बताया। यहाँ पे देखिए बॉडी क्रैक वाला मैं लगाता हूँ, यहाँ पे सुन लीजिए सबसे पहले। यहाँ पे देख लिया, इसको आप इधर भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा ऐप है वीएन, आप के लिए बहुत अच्छा है। ये मेरे जैसे छोटे क्रिएटर, आपके जैसे क्रिएटर के लिए बहुत अच्छा है। ये कॉमेडी वीडियो एडिट करने या लॉन्ग वीडियो एडिट करने में बहुत फायदा करता है ये ऐप। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख लिया कितना अच्छा बन गया, और इसे डाउनलोड करना भी बहुत इजी है मेरे दोस्तों। यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए, इस पे आप क्लिक कीजिएगा, तुरंत डाउनलोड हो जाएगा, ज्यादा देरी नहीं लगेगा इसमें। यहाँ पे देखिए इस मतलब यहाँ डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया, डाउनलोड भी हो गया। तो यहाँ से आप इसको कट करके यहाँ से डन कर लीजिएगा। यहाँ से डन कीजिएगा, ये आपके गैलरी में वीडियो चला जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए, और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।